नमस्ते। मैं ना माता की चौकी से आ रही हूँ। माता की भक्ति में बहुत शक्ति है। Hi guys, I'm Damini and welcome to the Mini Me. So just imagine, what if your mobile starts depicting your mood in any situation? Not just that, what if it starts revealing your honest thoughts, making those situations more awkward? How? Let's see. हाँ ब्रो। हाँ यार, कल इटली निकलना है। हाँ, डैड बोल रहे थे कि बिजनेस एक्सपैंड करना है, तो कल ही मैं इटली जाने का सोच रहा हूँ। मेरी जान है राधा। ये प्रिया कौन है? कौन? वो विंक वाली? मजाक चल रहा है? जिसके साथ तुम परसों डिनर पे गए थे। अरे भाई, वो कलीग है मेरी। पूरी टीम के साथ डिनर करने गए थे हम लोग। और मेरे साथ कब गए थे? अभी थोड़े दिन पहले ही तो गए थे हम लोग। 3 हफ्ते हो चुके हैं उस बात को। कब तक घर पे पड़ी रहूं मैं? सड़ चुकी हूँ घर पे पड़े पड़े। जा रही हूँ अब मैं यार। अरे पर रुको तो। छन से जो टूटे कोई सपना, जग सुना सुना लागे, जग सुना सुना लागे को। हाँ ब्रो, बोल। ब्रो, हाँ सुट्टा लेके आएगा? देखने दे यार। अबे मैंने भी था यार सुट्टा उट्टा। नमस्ते आंटी, कैसे आप? जीते रहो बेटा। क्या चल रहा है तुम्हारा सुट्टा उट्टा? नालायक, बहुत बिगड़ गया है तू। एक तो ये सुट्टा और ऊपर से दिन भर आवारागर्दी करता रहता है। तू कुछ सिखा इसको। आंटी 10 बार बोला है बन जा मेरे जैसा, बन जा मेरे जैसा, बट अपनी ही करता रहता है दिन भर। पता नहीं क्या है यार ये। Hey guys, thanks for watching. I hope you like this video, and if you want to watch more such videos, please like, share and subscribe, and don't forget to hit the bell icon. Keep watching the Mini Me.